सो हे गाइस माय ब्लोन रुको जरा सबर करो। वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लो यार वेलकम टू माय ब्लोन फर अरे यार ओके बोल वेलकम टू माय फर्स्ट शाबाश बेटा। फर्स्ट समझ लीजिएगा। तो भाई मैं अभी आया था यहाँ पे घूमने के लिए, अपने को देखने नहीं आया था। यहाँ कुछ बच्चे भी मिल गए हैं जो कि घूम रहे हैं यहाँ पर भी, तो मैं इनसे मिलाऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सकर प्राइस बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का सरप्राइज करें। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सरप्राइज कर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज्वाइन भी कर लीजिएगा और लाइन मारो मेरे चैनल को। ये क्या कहते हैं जो लाइन मारो यार, लाइक करो हाँ लाइक कर दीजिएगा ठीक है। और यहाँ पे कई यानी कि कुछ बच्चे भी मिल गए थे, तो आप देख लीजिए ये बच्चे हैं जो घूम रहे। तो भाई आप लोग तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे? गाय चरा रहे हो। और वो कौन है? दुश्मन है। किस लिए? बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। पहले तक तुम लोग साथ में घूम रहे थे। थप्पा मार दिया। अच्छा चलो ये लो मार खा के हाथ देख रहे हो। ये यहाँ पे मुझे लड़का मिल गया था, बहुत खतरनाक लड़का। ये इन दोनों का लड़ाई हो गया भाई साहब। तो आपने देखा ये बच्चे बहुत ही खतरनाक है, जो कि इनसे कोई भी यानी ठीक से बोल नहीं रहे हैं, लोग गंदी बातें बहुत करते हैं। तो आपने देखा है। तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।